गाइस हमारे पास आई थी ये वॉक्सवैगन वेंटो। इसके अंदर EGR का फाइल था, गाड़ी स्कैन करी थी तो EGR शो कर रही थी। अब हम इसको खोल रहे हैं। EGR इसका EGR बहुत ख़तरनाक जगह लग रहता है इसका नीचे। ये आपको दिखाना है, ये है इसका EGR। इसकी फिटिंग खुलना चालू है, निकालते हैं इसको फिर दिखाते हैं आपको। लाइन वाला ब्लू डाले ना पूरा कंप्लीट सामान चाहिए तो मेरे को